एक बार की बात है, एक सूखे मैदान में एक छोटा चिड़िया खाना ढूंढ रहा था। उसे जमीन पर एक चावल का दाना मिला। वह तुरंत खा लेना चाहता था, लेकिन उसे अपनी माँ की बात याद आई, हमेशा थोड़ा भोजन कल के लिए बचा कर रखना। चिड़िया ने आधा दाना खाया और आधा अपने घोंसले में रख दिया। अगले दिन तेज बारिश हुई। वह बाहर जाकर दाना नहीं खोज सका, लेकिन उसने जो दाना कल बचाया था वही आज उसके काम आया। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि जो आज समझदारी से बचाओगे वही कल तुम्हारी मदद करेगा।